और बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। ओडिशा को माड़ी आसुची एकाधिक बात्या डराइला विदेशी पानीपाग संस्था। मौसुमी प्रत्यावर्तन साजिब गुरुत्वपूर्ण सेपटे आगामी 24 घंटे बज्रपात वर्षा नहीं सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आपन देखुछंती आजिरो ताजा खबर। तेबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे आसंता अक्टोबर मासरु डिसेंबर मासरे बंगोपसागर एकाधिक बात्या सृष्टि हेबो। एही समय बात्या सृष्टि होगा समस्त प्रकार पानीपाग स्थिति अनुकूल रहिबो। तेणु बात्या सृष्टि होगा सह यह अधिक घनीभूत होगापाई बल मध्य पाइबो। गत किछि वर्ष हेबो लगातार भावे मौसुमी पूर्ववर्ती एप्रिल जून और मौसुमी परवर्ती अक्टोबर डिसेंबर मध्य बंगोपसागर बात्या सृष्टि होउछे। मात्र चलित वर्ष केवल मौसुमी परिवर्तित समय 3 ରୁ 4ଟି बात्या सृष्टि होवार आशंका देखा देइछे। तेबे विश्वर ख्यातनामा पानीपाग विज्ञानी तथा एक्यू वेदर अंतर्जातीय फोरकास्टिंग मैनेजर जैसन निकोल्स एही आकलन करिया परे बंगोपसागर कुलिया राज्य पई छनका पसिछि। तेबे 1990 ରୁ 1922 रे सर्वाधिक 41टी बात्या होइतवारु एही डर आहुरी बढ़िछे। साधारणतः नेगेटिव आईओडी और ला लीना सक्रिय रहिले बात्या सृष्टि होगा परिवेश अनुकूल रही थाए। यह सहित सामुद्रिक तापमात्रा 26 ରୁ 26.5 डिग्री रु अधिक रहिले यह मध्य बात्या सृष्टि होगा सह यहाकु अधिक घनीभूत कराए। जेहेतु चलित वर्ष एही सब स्थिति रहिबो बोली पानीपाग विज्ञानी माने आकलन करुछंती। तेणु बात्या सृष्टि बारंबारता मध्य वृद्धि होबार आशंका रही। अन्यपटे बंगोपसागर सृष्टि शक्तिशाली होउथवा बात्या गुड़िक भारत उपकूल मुहां होउछे। तेबे भारत उपर गुरुचाप बलयर प्रभाव रहू नाही। यह द्वारा बंगोपसागर में बात्या गुड़िक भारत उपकूल में स्थलभाग छुईबा परिस्थिति अनुकूल रहुछे। तेणु भारतर पूर्व उपकूल राज्य गुड़िक विपद बढ़िबार लागिछि बोली निकटरे प्रकाश पाइथिबा मेट्रोलॉजी एंड एटमॉस्फेरिक फिजिक्स जर्नाल रे दर्शा जाइछे। तेबे गत 60 वर्ष अर्थात 1960-1919 मध्य बंगोपसागर और अरब सागर बात्या संख्या बढ़िबार लागिछि। एही बात्या गुड़िक उभय मौसुमी पूर्ववर्तीकालीन और परवर्तीकालीन समय सृष्टि होउछे। से भली भीषण बात्या किंबा याठारु अधिक शक्तिशाली होउथवा बात्या गुड़िक संख्या मौसुमी परवर्तीकालीन समय बंगोपसागर वृद्धि पाइछे। किंतु मौसुमी पूर्ववर्तीकालीन समय अरब सागर एही संख्या वृद्धि होइछे। आईआईटी असिस्टेंट प्रोफेसर तथा वरिष्ठ पानीपाग विशेषज्ञ डॉक्टर संदीप पट्टनायक कहते जे गत किछि वर्ष हेब मौसुमी प्रत्यावर्तन में विलंब होउछे। तेणु 3 वर्ष हेब मौसुमी परवर्ती समय बात्या सृष्टि हो नाही। किंतु वर्तमान जलवायु परिवर्तन सहित सामुद्रिक तापमात्रा वृद्धि हेतु बात्या सृष्टि पई परिवेश अनुकूल रहुछे। तेणु मौसुमी प्रत्यावर्तन केबे केबे हेउछि ताहाकु देखिबाकु पड़िबो। जदि चलित वर्ष मौसुमी प्रत्यावर्तन विलंब हेबो तेबे बात्या आशंका ह्रास पाइबो। जदि मौसुमी शीघ्र अपसारण होउछि ताहले बात्यार आशंका बढ़िबो। बंगोपसागर रे बात्या हेले पश्चिमगुरु आंध्र प्रदेश पर्यंत विपद रहुछे। तेणु बात्यार केउठी उत्पत्ति स्थल रहुछि और केते किलोमीटर दूरत्व रहुछि बा रहिबो वर्तमान ठारू कहिबो नाही। जदि बात्या बढ़िबा नहीं आकलन कर जाइछे तेबे मौसुमी प्रत्यावर्तन को अपेक्षा करबाकू पड़िबो बोली डॉक्टर पट्टनायक कहछन्ती। सेपट आसंता 24 घंटा मध्य 17 जिले में कालबैशाखी नहीं येलो वार्निंग जारी। तेबे से सब जिला गुड़िक हेउछि केन्दुझर, मयूरभंज, बौद्ध, नयगढ़, खोर्धा, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, पुरी, नवरंगपुर, गजपति, गंजाम, अनुगुल, ढेंकानाल, कटक, जाजपुर और बालेश्वर। तेबे सतर्क रहंतु एवं सावधान रहंतु।